إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. जी, तो ये थे मदीना मुनव्वरा में हालिया होने वाली बारिश के खूबसूरत मनाज़र, जिसमें आपने देखा कि हरम शरीफ में अंदर किस तरह अल्लाह ताला की रहमत बरस रही है और ज़ायरीन हरम किस तरह इससे लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। मेरी सब दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए इसे लाइक कीजिए, और अगर आप भी चाहते हैं कि इसी तरह इसी रहमत भरे इस साए में आप हरम शरीफ में हाजिर हों, तो इस वीडियो के नीचे लाजमी तौर पर आमीन लिख के कमेंट कीजिए। अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को हरमैन शरीफैन की ज़ियारत नसीब फरमाए और ऐसे ही मौसम में ज़ियारत नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अगर आप इसी तरह मजीद वीडियोस हासिल करना चाहते हैं, आप हमारे चैनल MJ स्टूडियो को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।